Anju, read it. C-A-T. Cat. Very good. C-A-P. Cap. और C-E-L-L. Kettle. केल. नो, इसको केल नहीं सेल बोलते हैं। गाइज आपको तो पता है इसने केल गलत बोला, लेकिन इसकी गलती नहीं है। इसने सी को क पढ़ के कोई गलती नहीं की, लेकिन इसको नहीं पता कि सी की दो साउंड होती है, दैट इज क और स। अब आपके बच्चे भी अगर ये गलती करते हैं तो आप उन्हें सिखाइएगा, जब भी किसी वर्ड में सी के बाद आई, ई और वाई आता है तो हम उसको स प्रोनाउंस करते हैं। लाइक सर्कल, सी आई, साइकिल, सी वाई, सेंटर, सी ई। तो कभी भी किसी वर्ड में सी के बाद आई, ई, वाई आएगा तो उसको स प्रोनाउंस किया जाएगा, और आई, ई, वाई के अलावा कोई और लेटर आता है तो उसको क पढ़ा जाता है, जैसे कि कैन, क्रो, कैप, like this. I hope you understood today's video. If you found this video helpful, then please don't forget to Like, share, subscribe. like, share and subscribe. Subscribe. Subscribe.